राम राम भाई सारे ने। आज है मेरा 75वें हाट का पहला दिन। सुबह उठते ही सबसे पहले खींचे हमने कपड़े, उसके बाद मम्मी से मांगी हमने रोटी, रोटी की जगह मुझे दे दी ब्रेड। उसके बाद हम गाड़ी में बैठ के चल दिए ऑफिस। ऑफिस जाते जाते रास्ते में मैंने लड़कियां ताड़ ली। ऑफिस जाके किया हमने लैपटॉप पे थोड़ा काम, फिर घर आके किया मैंने आराम। 4-5 घंटे तक मैं सोता रहा। उसके बाद मैं उठ के चल दिया घूमने। वहां मिली मुझे कुत्ती, उसे देखने के बाद मैंने कर ली मुत्ती। फिर मारी मैंने स्प्रिंट, उसके साथ मारे थोड़े सपाटे। फिर मैंने घर आके लिया प्रोटीन